गाइस, कैसे हो आप सब लोग। स्वागत है आपका मेरे व्लॉग में। आज मैं माउंटेन्स की साइड पे ड्राइव कर रहा हूँ और आप देख ही सकते हो कितना अमेजिंग एनवायरनमेंट है। तो गाइज हम आ गए एक ब्यूटीफुल सनसेट पॉइंट पे। सोचा यहाँ से आपको एक मस्त सनसेट व्यू दिखाता हूँ। एंड इज ग्लास वे, ये बहुत अरे अच्छा लगा। भाई, ये देखो क्या व्यू है। सनसेट पहाड़ों के पीछे जा रहा है। सीरियसली ऑसम। चलो गाइस, अब कुछ सिनेमैटिक शॉट्स लेते हैं इस सनसेट के, और फिर सनसेट के साथ एक चाय हो जाए। मिलता हूँ आपसे एक नई लोकेशन पे। दो सब्सक्राइब।